बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम स्टूडेंट्स, मेरी दुआ है आप सब खैरियत से हों। आज हम लोग जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं लेक्चर का, वो है हार्ट साउंड और ब्लड प्रेशर। ये सर्कुलेटरी सिस्टम ही के सब टॉपिक्स हैं। चैप्टर फॉर फिजियोलॉजी का हमने स्टार्ट किया हुआ है। व्हाट वी हेयर, ये हम सब ने जो है अपने दिल की धड़कन की आवाज़ सुनी है। सब जानते हैं कि दिल जो है जब वर्किंग फॉर्म के अंदर होता है तो उसे एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसका हम अमूमन दिल की धड़कन कह रहे होते हैं आम ज़ुबान के अंदर। वी हैव आल हेयर द हार्ट मेक टू एज साउंड, क्योंकि हम सब ने सुना है कि हार्ट जो है, हमारा दिल जो है वो साउंड प्रोड्यूस करता है। अब वो साउंड किस तरह की होती है? वो साउंड होती है लब डब। अगर आप जो हैं अपने हार्ट के ऊपर हाथ रख के फील करें तो आपको जो साउंड प्रोड्यूस होती महसूस होती है, जो सुनाई देती है, वो है लब डब। लब इज़ द फर्स्ट साउंड और S1, इसे S1 से ज़ाहिर किया जाता है, जबकि डब इज़ द साउंड सेकंड साउंड होती है ये डब, जिसे S2 से ज़ाहिर किया जाता है। लब डब हमारे दिल से प्रोड्यूस होने वाली साउंड है, आवाज़ है। लब इज़ द फर्स्ट साउंड, लब पहली साउंड है जिसे S1 कहा जाता है। डब इज़ सेकंड हार्ट साउंड जिसे S2 कहा जाता है। लेकिन उससे पहले सिस्टोल और डायस्टोल को दोबारा से रिपीट कर लेते हैं, क्योंकि इसी से रिलेट करती हैं ये दोनों साउंड्स। इसलिए मैंने कल वाले ही टॉपिक्स को आपको रिपीट करवा देती हूँ मैं पहले, उसके बाद हम इस हार्ट साउंड के बारे में समझेंगे कि ये किस तरह आती है। सिस्टोल के बारे में हमने पढ़ा था, पीरियड ऑफ कंट्रक्शन इज़ कॉल्ड सिस्टोल। पीरियड ऑफ कंट्रक्शन इज़ कॉल्ड सिस्टोल। एंड डायस्टोल क्या था? पीरियड ऑफ रिलैक्सेशन और फीलिंग इज़ कॉल्ड डायस्टोल। जब हमारा दिल कंट्रैक्ट कर रहा होता है या पंपिंग स्टेट में होता है, ब्लड को पंप कर रहा होता है, आगे की तरफ धकेल रहा होता है, तो इस फेज़ को कहते हैं सिस्टोल। एंड जब दिल रिलैक्स्ड फॉर्म के अंदर होता है और उसमें खून आके जमा हो रहा होता है चैम्बर के अंदर, तो इसे कहते हैं हम डायस्टोल। इस पीरियड को हम कहते हैं डायस्टोल। तो सिस्टोल क्या है? सिस्टोल रिलेटिंग टू द फेज ऑफ अ हार्ट बीट व्हेन अ हार्ट मसल्स कंट्रैक्ट्स एंड पंप्स ब्लड फ्रॉम द चैम्बर इनटू द आर्टरीज। उस वक्त जब दिल जो है कंट्रैक्ट करता है और पंप करता है ब्लड को चैम्बर से आर्टरीज के अंदर, इस फेज़ को हम कह रहे हैं सिस्टोल। एंड डायस्टोल, जिसको हम फीलिंग स्टेट भी फीलिंग फेज़ भी कहते हैं, डायस्टोल रिलेटिंग टू द फेज ऑफ द हार्ट बीट व्हेन हार्ट मसल्स रिलैक्स एंड अलाउज द चैम्बर टू फिल विद द ब्लड। मीन्स डायस्टोल वो फेज़ है जब आपके हार्ट मसल्स रिलैक्स होते हैं और अलाउ करते हैं कि चैम्बर जो है ब्लड से भर जाए, ब्लड की फीलिंग हो रही होती है चैम्बर के अंदर, इसको हम कहेंगे डायस्टोल। अगर ब्लड पंप किया जा रहा होता है आर्टरीज की तरफ, देन उसे कहेंगे हम सिस्टोल। ये दो फेज़ हैं जो कि अमूमन यूज़ हो रहे होते हैं, और इसी से हम आगे समझेंगे लब डब की आवाज़ कैसे आ रही है। ये आप लोगों को क्लियर हो गया, सिस्टोल एंड डायस्टोल। देन व्हाट आर हार्ट वॉल्व? आपको मैंने कल बताया था कि हमारे दिल के जो चैम्बर्स हैं उसमें वॉल्व्स मौजूद होते हैं, ताकि दिल से जो खून पंप हो रहा है या फ्लो कर रहा है उसको कंट्रोल किया जा सके। देयर इज़ अ वॉल्व थ्रू विच ब्लड पासिस बिफोर लीविंग ईच चैम्बर ऑफ द हार्ट। द वॉल्व्स प्रिवेंट द बैकवर्ड फ्लो ऑफ ब्लड। इसका काम क्या होता है इन चैम्बर्स का? ये दरवाज़ों की तरह काम कर रहे होते हैं ये हैं, लेकिन ये बैकवर्ड फ्लो को रोक देते हैं। खून को जाने तो देते हैं आगे की तरफ, लेकिन वापस पलटने नहीं देते, उससे पहले ही ये बंद हो जाते हैं। जब ये ओपन होते हैं तो खून आगे की तरफ मूव करता है, और जब वो नेक्स्ट चैम्बर में पहुंच जाता है तो पीछे वाले वॉल्व्स बंद हो जाते हैं, और बंद होने की वजह से बैकवर्ड फ्लो को रोक देते हैं। 4 चैम्बर्स के बारे में हमने पढ़ा था। ट्राइकस्पिड वॉल्व लोकेटेड बिटवीन द राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल। ये राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल में मौजूद होते हैं, इन्हें कहते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। पल्मोनरी वॉल्व्स लोकेटेड बिटवीन द राइट वेंट्रिकल एंड पल्मोनरी आर्टरीज। कहाँ पे मौजूद होंगे? ये राइट वेंट्रिकल एंड पल्मोनरी आर्टरीज के दरमियान में मौजूद होते हैं, इसलिए इन्हें पल्मोनरी वॉल्व्स कहा जाता है। मिट्रल वॉल्व्स लोकेटेड बिटवीन द लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के दरमियान में जो वॉल्व्स हैं वह हैं मिट्रल वॉल्व। एओर्टिक वॉल्व लोकेटेड बिटवीन द लेफ्ट वेंट्रिकल एंड एओर्टा। एओर्टा एंड वेंट्रिकल के दरमियान में कुछ जो वॉल्व्स मौजूद हैं वो है एओर्टक वॉल्व। ये नाम थे इनके, यहाँ पे इसकी तस्वीर भी दिखाई गई है एओर्टक वॉल्व की, पल्मोनरी वॉल्व, मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व्स।
यहाँ पे देखिए सेकंड वाली तस्वीर के अंदर सिमिलरी वॉल्व जहाँ पे लिखा हुआ है, ये एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व को ही सिमिलरी वॉल्व्स के नाम से ज़ाहिर किया गया है, सर्कल लगा के दिखाया गया है जैसा कि। देन हार्ट वॉल्व्स के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल और देख लेते हैं। हार्ट वॉल्व्स क्या है, वन डायरेक्शनल ब्लड फ्लो। वन डायरेक्शनल ब्लड फ्लो का मतलब यही है कि वो वापस पलटने नहीं देते, बैकवर्ड फ्लो नहीं करने देते, बल्कि जब एक दफ़ा आगे की तरफ पंप कर देते हैं खून को तो ये बैकवर्ड फ्लो को रोक देते हैं, क्योंकि ये बंद हो जाते हैं, ये दरवाजे की तरह, जिस तरह वॉल्व जो दरवाजे की तरह बंद हो जाते हैं, फिर उसके बाद ये पीछे की तरफ पलटने नहीं देते खून को। तो ये वन डायरेक्शनल ब्लड फ्लो को कंट्रोल कर रहे होते हैं हार्ट वॉल्व्स। यहाँ पे देखें, इस तस्वीर से समझाया गया है कि ये वॉल्व्स कहाँ कहाँ प्रेजेंट हैं, हमारे दिल में किस किस लोकेशन पर मौजूद हैं। ट्राइकैस्पिड वॉल्व, ट्राइकैस्पिड वॉल्व जिसको राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स भी कहा गया है, राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स कहा गया है। ट्राइकैस्पिड वॉल्व को लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स जिसे बाइकैस्पिड वॉल्व कहा जाता है। Similarly valve, a valve that provides the backflow of the blood from an artery into the ventricles. मून शेप्ड यहाँ शक्ल दिखाई गई है इनकी। ये लोकेशन ज़ाहिर कर रही है, आगे ऊपर लिखा हुआ है, ऊपर वाले पॉइंट पे आइए। एट्रोवेंट्रिकुलर वॉल्व, अ हार्ट वॉल्व डेट प्रिवेंट द बैकफ्लो ऑफ द ब्लड फ्रॉम आ वेंट्रिकल्स इनटू द आर्ट्रियम। इनका क्या काम है, आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स का, जो ट्राइकैस्पिड एंड बाइकैस्पिड वॉल्व ही को बोल रहे हैं ये। आ हार्ट वॉल्व डेट प्रिवेंट द बैकफ्लो, ये क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं, रोक देते हैं कि पीछे की तरफ खून वापस ना पलटे, फ्रॉम द वेंट्रिकल इनटू एन आर्ट्रियम। A system of valves prevent blood from moving backward to the heart, जैसा हमने ये पहले समझ लिया है। Arterioventricular valves separate the atrium and ventricles, इनका क्या काम है, arterioventricular valves का एक तो ये बैकवर्ड फ्लो को रोकता है, दूसरा इनका ये भी काम है कि arterioventricular valves separate the atrium and ventricle, ये atrium and ventricle को separate करते हैं। Similarly valves separate ventricles from pulmonary arteries and aorta। ये लास्ट टॉपिक्स थे जो प्रीवियस लेक्चर में भी हमने पढ़ाए थे, इसको मैंने ओवरव्यू दोबारा से दिया आप लोगों को। अब आ जाते हैं वापस हार्ट साउंड की तरफ, जो हमारा मेन टॉपिक है आज के लेक्चर का। हार्ट साउंड जो मैंने बताया आपको कि हमें दिल के धड़कने की आवाज़ सुनाई दे सकती है, हम उसे महसूस कर सकते हैं। वो जो वॉइस होती है, वो जो आवाज़ साउंड होती है, वो होती है लब एंड डब। फर्स्ट हार्ट साउंड जो है वो, जिसका हमने लब कहा था, S1 से ज़ाहिर किया जाता है। सेकंड हार्ट साउंड को S2 से ज़ाहिर किया जाता है। थर्ड हार्ट साउंड को S3 से, एंड फोर्थ को S4 से। जबकि मर्मर्स भी कुछ साउंड होती हैं, एबनॉर्मल साउंड्स इनको कहते हैं बाज़ दफ़ा, कि एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, ये मर्मर्स कहलाती हैं। देखिए यहाँ पे सिस्टोल से डायस्टोल, डायस्टोल से सिस्टोल एंड देन डायस्टोल, दोबारा से होगी। S1 एंड S2 साउंड का ये रिलेट करती हैं सिस्टोल एंड डायस्टोल से, इसीलिए मैंने आप लोगों को आज दोबारा से रिपीट करवाया था सिस्टोल एंड डायस्टोल। इनकी डिटेल देखते हैं आगे वाली स्लाइड्स में, कि फ़र्स्ट हार्ट साउंड S1 से ज़ाहिर किया गया इसे, ये है लब। द लब इज़ द लब डब, लब इना लब डब। लब डब साउंड हमने पढ़ी थी कि दिल की जो आवाज़ होती है वह लब डब साउंड होती है। इसमें जो फर्स्ट वाला लब है, ये साउंड फर्स्ट कहलाती है और S1 से ज़ाहिर की जाती है। कब प्रोड्यूस होती है, किस लिए प्रोड्यूस होती है साउंड? दिस साउंड इज़ प्राइमरीली बिकॉज ऑफ क्लोजिंग ऑफ द मेट्रल एंड ट्राइकैस्पिड वॉल्व्स। ये मेट्रल एंड ट्राइकैस्पिड वॉल्व्स के क्लोज होने की वजह से प्रोड्यूस होती है। हमने दो तरह के वॉल्व्स पढ़े हैं, मेट्रल एंड ट्राइकैस्पिड वॉल्व, ट्राइकैस्पिड वॉल्व, बाइकैस्पिड वॉल्व। ठीक है, ये इनके बंद होने की वजह से प्रोड्यूस होती है। एनाटमिकली दे आर लोकेटेड बिटवीन द एट्रिया एंड वेंट्रिकल। ये कहाँ पे मौजूद होते हैं? ये एनाटमिकली पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये एट्रिया एंड वेंट्रिकल में मौजूद होते हैं। दे क्लोज बिकॉज द वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट। जब वेंट्रिकल जो है कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये क्लोज्ड हो जाते हैं। इनके क्लोज होने का मकसद यही होता है कि ब्लड के बैकवर्ड फ्लो को रोका जा सके। यहाँ तक आपको समझ में आया? लब साउंड क्या होती है? लब साउंड जो हार्ट की साउंड है, लब डब, उसका फर्स्ट जो साउंड है वो लब है।
ये साउंड कब प्रोड्यूस होती है, किस तरह प्रोड्यूस होती है? ये प्रोड्यूस जब होती है, दिस साउंड इज़ प्राइमरली बिकॉज द क्लोजिंग ऑफ मेट्रल एंड ट्राइकैस्पिड वॉल एंड मेट्रल वॉल्व्स के क्लोज होने की वजह से प्रोड्यूस हो रही होती है, जो कि ये वॉल्व्स कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? बिटवीन द आर्टरी एंड वेंट्रिकल में ये प्रेजेंट होते हैं। दे क्लोज बिकॉज द वेंट्रिकल कंट्रैक्ट्स, और ये क्लोज किस लिए होते हैं? क्योंकि वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करता है। आपकी बुक में जैसा कि लिखा हुआ है, द फर्स्ट साउंड लब इज़ फेयरली लाउड एंड इज़ ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स। यहाँ पे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स का जिक्र आया है, आप एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व से कंफ्यूज ना होइएगा, मेट्रल एंड ट्राइकैस्पिड वॉल्व ही को ये कहा जाता है। इसलिए मैंने प्रीवियस जो स्लाइड थी उसमें इस तस्वीर में मेंशन किया था कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स यही वॉल्व्स हैं, ट्राइकैस्पिड एंड मेट्रियल वॉल्व। दिस क्रॉसपाउंडिंग विद वेंट्रिकुलर सिस्टोल, क्योंकि ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल से रिलेट कर रही हैं, क्योंकि वेंट्रिकल्स कंट्रैक्ट होते हैं, इसीलिए ये वॉल्व्स क्लोज होते हैं। यहाँ तक आपको ये क्लियर हो गई होगी। फर्स्ट हार्ट साउंड कौन सी है? लब, जिसे S1 से ज़ाहिर किया जाता है। ये प्रोड्यूस होते हैं क्योंकि वॉल ट्राइकैस्पिड वॉल्व एंड मेट्रल वॉल्व्स जो हैं जब क्लोज होते हैं उस वक्त ये साउंड प्रोड्यूस होती है। जैसे दरवाज़ा बंद करने की आवाज़ होती है, इसी तरह ये जो वॉल्व्स जब बंद होते हैं तो इनकी आवाज़ होती है। ये वॉल्व्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? बिटवीन द आर्टरी एंड वेंट्रिकल में प्रेजेंट होते हैं। जब वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करता है, ये सिस्टोल पोजीशन के अंदर होता है वेंट्रिकल, देन वॉल्व्स क्लोज होते हैं और क्लोज होने की वजह से ये आवाज़ पैदा होती है। सेकंड हार्ट साउंड क्या है? S2 है, इसे डब कहा जाता है। द साउंड आर बिकॉज ऑफ क्लोजिंग ऑफ पल्मोनरी एंड एयरटक वॉल्व। हमने दो पल्मोनरी वॉल्व एंड एयरटक वॉल्व्स पढ़े थे, तो ये इनके क्लोज होने की वजह से प्रोड्यूस होती है। दिस इज़ एंड ऑफ द स्टोल, ये एंड ऑफ द स्टोल होता है। आपकी जैसे बुक में है, द सेकंड साउंड इज़ डब, इस सॉफ्टर होती है एज़ कम्पेयर टू फर्स्ट साउंड। फर्स्ट साउंड थोड़ी सी लाउड होती है, लेकिन सेकंड साउंड सॉफ्टर होती है एंड इज़ ड्यू टू क्लोजर ऑफ द एओर्टा एंड पल्मोनरी वॉल्व्स। दिस क्रॉसपाउंडिंग टू द एट्रियल सिस्टोल, ये एट्रियल सिस्टोल को जो है से रिलेट कर रही होती है। हार्ट बीट, लब डब, valve prevent the blood from flowing backward. The lub sound is caused by the closing the atrioventricular valves as blood is pumped from the atria to ventricle. The dub sound is caused by pulmonary valves, या आप कह सकते हैं कि aorta and pulmonary valves, as the blood is pumped from the ventricles into the arteries. ये उस वक्त प्रोड्यूस होती है, या आप ताकि आप लेक्चर नोटबुक पे इजीली सेंटेंस में लिख सकें, इसलिए मैंने ये वाली स्लाइड आप लोगों को दिखाई है, वरना ये वही चीज़ रिपीट हो रही है जो हमने लास्ट वाली स्लाइड में स्टडी की है, वही चीज़ रिपीट हुई है दोबारा से। हार्ट साउंड इज़ मेड बाय क्लोजर ऑफ हार्ट वॉल्व्स, क्योंकि दोनों में हार्ट वॉल्व्स क्लोज हो रहे हैं, देन उस वक्त प्रोड्यूस हो रही हैं ये वॉइस। आगे मर्मर्स क्या है? दीज आर द एबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस व्हेन, कब प्रोड्यूस होती हैं ये? व्हेन देयर इज़ एक्सेसिव डिग्री ऑफ ट्रिब्यूलेंस ब्लड फ्लो इन अ हार्ट चैम्बर। अगर रूटीन से हटके आपके हार्ट के चैम्बर के अंदर ब्लड का फ्लो जा रहा है तो ट्रिब्यूलेंस प्रोड्यूस हो रही है ब्लड फ्लो के अंदर, देन ये एक एबनॉर्मल साउंड है। नॉर्मल साउंड तो हमारी लब डब है, लब डब हमारी नॉर्मल साउंड है, एक एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस होती है। इसके अलावा जिसको हम मरमर का नाम कहते हैं, मरमर हम नाम दे रहे होते हैं, ये एबनॉर्मल हार्ट साउंड है। एक अब हम अपना सेकंड सब टॉपिक पे आते हैं, व्हाट इज़ ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर से सब वाकिफ़ हैं, सब ने सुना होगा, हम इसे बीपी भी कहते हैं, ब्लड प्रेशर भी कहते हैं। अमूमन जो है हम हाइपरटेंसिव पेशेंट जो होता है उसे कहते हैं कि ब्लड प्रेशर हाई हुआ है इसका, तो ये टर्म्स हम डेली बेसिस के ऊपर यूज़ कर रहे होते हैं। लेकिन ब्लड प्रेशर है क्या चीज़? कि ब्लड प्रेशर क्या चीज़ है? जैसे प्रेशर अमूमन फोर्स को ज़ाहिर कर रहा होता है, प्रेशर का वर्ड जब होता है फोर्स को ज़ाहिर करता है, और ब्लड के बारे में हम सब जानते हैं। तो व्हाट इज़ ब्लड प्रेशर? द प्रेशर डेट योर ब्लड एक्सर्ट अगेंस्ट योर आर्टरीज, वो प्रेशर जो कि खून जो है आपकी आर्टरीज पे डालता है, एज इट इज़ पम्प्ड थ्रू योर बॉडी बाय द हार्ट। जब आपका हार्ट पंप करता है आपकी बॉडी की तरफ खून को, तो आर्टरीज पे प्रेशर क्रिएट होता है और उसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। जैसे आपकी बुक में लिखा हुआ है, ब्लड प्रेशर इज़ अ फोर्स और प्रेशर विच द ब्लड एक्सर्ट ऑन अ वॉल्स ऑफ द ब्लड वेसल्स।
एक ऐसा प्रेशर या ऐसा फोर्स जो कि खून आपकी ब्लड वेसल्स यानी खून की नालियों के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट करता है। खून जब पंप हो रहा होता है, जा रहा होता है बॉडी के दूसरे हिस्सों तक, तो आपकी खून की नालियाँ जिसमें से वो खून गुज़र रहा है उसकी दीवारों के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट करता है, एक फ़ोर्स लगाता है, और इस फोर्स को, इस प्रेशर को हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। जिस तरह पानी प्रेशर के साथ मूव करता है, जैसे हम उसे जो है किसी पाइप के ज़रिए या पाइपलाइन के ज़रिए कहीं पे भी भेजने की कोशिश करते हैं, तो वो भी उस वक्त उस पाइप्स की दीवारों पे प्रेशर डाल रहा होता है, और ये प्रेशर बहुत ज़्यादा हो तो वो पाइपलाइंस फट भी जाती हैं। इसी तरह खून की नालियों के ऊपर एक प्रेशर और फोर्स जो है प्रोड्यूस कर रहा होता है, और इसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। द प्रेशर इन द आर्टरीज इंक्रीज व्हेन हार्ट बीट्स एंड डिक्रीज विद इट इज़ रेस्टिंग। अमूमन ये इंक्रीज़ डिक्रीज़ होता रहता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। बाद में फिजियोलॉजिकली वेरिएशंस, कुछ ऐसे फैक्टर्स आ जाते हैं फिजियोलॉजिकल तौर पर, या अब किसी भी प्रॉब्लम की वजह से या एबनॉर्मलिटी आने की वजह से ये ब्लड प्रेशर चेंज हो सकता है। तो ये अप एंड डाउन होता रहता है। अमूमन रेस्टिंग पोजीशन में जब हम होते हैं, आराम से बैठे हुए होते हैं, तो उस वक्त ये डिक्रीज़ होता है, लेकिन वर्किंग पोजीशन के अंदर होते हैं देन ये इंक्रीज़ होता है। तो ये इसमें वेरिएशंस आती रहती हैं, हम ये कह सकते हैं। तो ब्लड प्रेशर इज़ द मेजरमेंट ऑफ फोर्स अप्लाइड टू आर्टरीज वॉल्स। हम ये भी कह सकते हैं कि आर्टरीज़ के वॉल्स पे या ब्लड वेसल्स पे जो खून अपना प्रेशर एक्सर्ट करता है, जो प्रेशर लगाता है, फोर्स लगाता है, उसको हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। When the heart pumps blood through the arteries, the blood puts pressure on an artery wall. This is known as a blood pressure. आप चाहें तो इनमें से कोई भी डेफिनेशन लिख सकते हैं, आप चाहें बुक वाली लिख सकते हैं कि ब्लड प्रेशर इज़ द फोर्स और प्रेशर व्हेन ब्लड एक्सर्ट ऑन अ वॉल्स ऑफ द ब्लड वेसल्स। ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं आप। व्हेन द हार्ट पंप्स ब्लड थ्रू द आर्टरीज, द ब्लड पुट्स प्रेशर ऑन द आर्टरीज वॉल इज़ नोन एज अ ब्लड प्रेशर। सबका मीनिंग एक ही है, बस वर्डिंग डिफरेंट है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तस्वीर के अंदर ब्लड के सेल्स जा रहे हैं। ये ब्लड के सेल जो है एक प्रेशर क्रिएट करते हैं जिस ब्लड वेसल्स में से ये गुजर रहे हैं उसके ऊपर, इसी को हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। नॉर्मल ब्लड रेंज के बारे में आप लोगों को आइडिया होगा कि नॉर्मल क्या होती है। लेस देन 120 एंड लेस देन 80 को हम नॉर्मल कह रहे होते हैं, लेकिन ये नॉर्मल रेंज सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर एंड डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर दोनों के मिलने से निकाली जाती है। एलिवेटेड अगर बढ़ गया है तो 120 से 129 अगर है तो फिर हम इसे बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर कहते हैं, एलिवेटेड कहते हैं अमूमन। और हाई ब्लड प्रेशर जो 130 से अगर अबव जा रहा है तो वो हाई ब्लड प्रेशर में हो जाता है, लेकिन स्टेज 1 स्टेज 2 के अंदर वो 140 से भी अबव चला जाता है, और डायस्टोलिक 90 से अबव चला जाता है। हाइपरटेंसिव जब आपको अर्जेंट जो है मेडिकल सर्विसेज की ज़रूरत पड़ जाती है, हॉस्पिटलाइज्ड होना पड़ जाता है, वो है अगर 180 से भी अबव चला गया या हायर ब्लड प्रेशर कंडीशन है, और आपका डायस्टोलिक प्रेशर 120 से अबव गया है, तो ये बहुत ख़तरनाक सिचुएशन में आ जाती है। ये कुछ रीडिंग्स हैं जो कि नॉर्मल और हाई ब्लड प्रेशर्स की मैंने आपको दिखाई हैं ताकि आप लोगों को आइडिया हो। नॉर्मल ब्लड प्रेशर के बारे में जानते हैं अब। नॉर्मल क्योंकि अब कोई भी चीज़ फ़्लो करती है उसका एक अपनी फोर्स तो होती ही है, और अगर इसी तरह हमारी बॉडी के अंदर जब खून फ्लो कर रहा है उसका एक नॉर्मल प्रेशर होता है वॉल्स के ऊपर। अगर उस प्रेशर से जो नॉर्मल रेंज है उससे ज़्यादा हो जाए, वो प्रेशर एक्सर्ट ज़्यादा होने लगे किसी भी वजह से, तो इसको हम जो है एबनॉर्मल सिचुएशन कहते हैं या हाइपरटेंशन कह रहे होते हैं। नॉर्मल ब्लड प्रेशर क्या है? द प्रेशर ऑफ ब्लड इन अ वेसल्स व्हेन द हार्ट बीट्स the pressure of the heart in a vessels when the heart beats systolic pressure। systolic pressure नॉर्मल हमारा ब्लड प्रेशर 120 लेस देन 120 to 80 मिलीमीटर ऑफ मरकरी होता है। ये mmg इसका mmHg इसका यूनिट होता है, जिसका मतलब है मिलीमीटर ऑफ मरकरी। तो नॉर्मल जो रेंज है लेस देन 120 to 80 होती है। इसमें 120 जो है वो ज़ाहिर करता है सिस्टोलिक प्रेशर को, एंड 80 ज़ाहिर करता है डायस्टोलिक प्रेशर को। सिस्टोलिक प्रेशर क्या है? जैसा हमने सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक फेज के बारे में पढ़ा था, ऐसे ही सिस्टोलिक प्रेशर एंड डायस्टोलिक प्रेशर है। सिस्टोलिक प्रेशर कब प्रोड्यूस होता है? द प्रेशर ऑफ ब्लड इन अ वेसल्स व्हेन द हार्ट बीट्स, और डायस्टोलिक द प्रेशर बिटवीन बीट्स व्हेन द हार्ट रिलैक्स। डायस्टोलिक में जब प्रेशर क्रिएट होता है जब वो हार्ट रिलैक्स फॉर्म में होता है, और ये इसकी रेंज दिखाई गई है यहाँ पे 80।
एंड सिस्टोलिक प्रेशर की दिखाई गई है 120। यहाँ तक आपको ये बात समझ में आई कि डायस्टोलिक फेस के अंदर जब आपके द प्रेशर बिटवीन बीट्स व्हेन हार्ट इज़ रिलैक्स, जब रिलैक्स फॉर्म में होगा। जबकि हमने वहाँ पे ही पढ़ा था, पहले ही पढ़ा था कि डायस्टोल का मतलब होता है फिलिंग फेज जब हो रहा होता है, रिलैक्स फॉर्म के अंदर होता है और खून उसके अंदर चैम्बर्स में भर रहा होता है। तो यहाँ पे डायस्टोलिक प्रेशर दिखाया गया है। इसी तरह हाई ब्लड प्रेशर का भी दिखाया गया है 140 to 90 mmHg होगा तो वो हायर होगा। प्री हाइपरटेंशन बिटवीन 120 139 को प्री हाइपरटेंशन रेंज में ले लेते हैं। नॉर्मल ब्लड प्रेशर लेस देन 120 to 80 mmHg या मिलीमीटर ऑफ मरकरी होता है। सिस्टोलिक प्रेशर यहाँ पे मज़ीद बताया गया है। सिस्टोलिक प्रेशर क्या है, इज़ मेजर्ड बिटवीन व्हेन द हार्ट कंट्रैक्ट्स, जब हार्ट कंट्रैक्ट्स होगा। जैसे सिस्टोलिक मैंने फेस के बारे में बताया था, जब कंट्रैक्ट हो रहा होता है और ब्लड पंप कर रहा होता है उस फेस को कहते हैं। इसे सिस्टोलिक प्रेशर इज़ मेजर्ड बिटवीन व्हेन द हार्ट कंट्रैक्ट और डायस्टोलिक व्हेन द हार्ट रिलैक्स, जब रिलैक्स फॉर्म में होगा उसको डायस्टोलिक हम मालूम कर लेते हैं। जब कंट्रैक्ट फॉर्म में होता है तो हार्ट, उस वक्त हम सिस्टोलिक प्रेशर मालूम कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए नॉर्मल रेंज में जब प्रेशर होगा तो खून भी के फ्लो भी नॉर्मल दिखाया जा रहा है ब्लड वेसल्स में। जब हाइपरटेंशन होती है तो फ्लो भी देखिए उसका डिक्रीज़ हो जाता है और प्री हाइपरटेंशन में थोड़ा डिक्रीज़, जब हाइपरटेंशन में बहुत फ्लो भी डिक्रीज़ हो गया है प्रेशर के इंक्रीज़ होने की वजह से। मेजरमेंट ऑफ द बीपी यहाँ पे दिखाया गया है। अमूमन डायरेक्ट मेथड एंड इनडायरेक्ट मेथड से जो है ब्लड प्रेशर मालूम किया जा सकता है। डायरेक्ट मेथड में अमूमन डायरेक्ट वे यूज़ किया जाता है। इनडायरेक्ट में आप पल्पेट्री मेथड एंड सेकंड मेथड आपका ये भी इनडायरेक्ट ही है, इनडायरेक्ट की सब टाइप है। अस्कुलेटरी मेथड जो है ये इनडायरेक्ट मेथड है। पल्पेट्री मेथड, this technique is particularly useful when sound from a stethoscope cannot be used due to noise and interference and other situation। अगर स्टेथोस्कोप जो है अवेलेबल नहीं है या किसी शोर की वजह से आप उसे सही तरह सुन नहीं सकते हैं, उसको उसकी यूज़ नहीं कर सकते, देन ये टेक्निक यूज़ की जाती है। ये ओल्ड टेक्निक है, पहले इसी से जो है ब्लड प्रेशर मालूम किया जाता था। मोस्ट कॉमन मेथड है फॉर मेजरिंग ब्लड प्रेशर इन पल्पेट्री, बट ओनली सिस्टोलिक प्रेशर कैन बी मेजर्ड विद दिस मेथड। लेकिन इससे हम सिर्फ सिस्टोलिक प्रेशर मालूम कर सकते हैं, डायस्टोलिक जो है वो नहीं मालूम हो पाता है। इसमें सिस्टोलिक प्रेशर हम सिर्फ मालूम कर पाते हैं इस मेथड के थ्रू। इसमें क्या होता है, फर्स्ट द रेडियल पल्स इज़ फील्ड। अमूमन आप जैसे तस्वीर में दिखाया गया है, यहाँ पर हाथ रखकर पल्स को आप फील कर रहे होते हैं। वेल फीलिंग द पल्स द प्रेशर इज़ इंक्रीज इन a cuff by the inflating air into it with the help of handcuff. When the radial pulse disappear, the pressure is further increased by about 20 mmHg। ये तरीका कार होता है, यहाँ पे आप हाथ रखते हैं और इस पल्स को महसूस करते हैं, देन आप उसे अंदाज़ा लगाते हैं कि आपका ब्लड प्रेशर कितना है। ये ओल्ड मेथड है, इसमें इतनी एक्यूरेसी नहीं आती। दूसरा इसका ड्रॉबैक ये है कि यहाँ पे सिर्फ सिस्टोलिक हमें प्रेशर मालूम हो पाता है, डायस्टोलिक के बारे में हम नहीं मालूम कर पाते। अस्कुलेटरी मेथड में क्या है, दिस इज़ द स्टैंडर्ड टेक्निक फॉर द मेजरिंग। अमूमन ये स्टैंडर्ड मानी जाती है और आजकल यही इस्तेमाल होती है। दिस इज़ द स्टैंडर्ड टेक्निक मेजरिंग बोथ द सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर, क्योंकि इससे मालूम किया जा सकता है। जबकि हमने जो पहले से पढ़ी है उसमें सिर्फ हम मालूम कर सकते थे सिस्टोलिक, लेकिन इसमें हम दोनों सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर मालूम कर सकते हैं। दिस मेथड इज़ यूज़, इसमें क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। इसमें हमें एक तो स्टेथोस्कोप चाहिए होती है, क्योंकि हमने साउंड सुननी होती है, स्टेथोस्कोप की मदद से हम साउंड सुनते हैं। एंड द स्फेग्मोमैनोमीटर, और दूसरा हम स्फेग्मोमैनोमीटर यूज़ कर रहे होते हैं। सबने आपने देखा हुआ स्फेग्मोमैनोमीटर यहाँ तस्वीर में भी दिखाया गया है। अमूमन ये जब अब यहाँ पर बांधा जाता है बाजू के ऊपर, देन इसके जब प्रेशर क्रिएट किया जाता है और रिलीज़ किया जाता है, एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसके ज़रिए साउंड को हम स्टेथोस्कोप को सुनते हैं और मालूम कर लेते हैं कि प्रेशर कितना है, आपका ब्लड प्रेशर कितना है। यहाँ पे ये तस्वीर में दिखाई गई, इससे आपको आइडिया होगा कि देखें स्टेथोस्कोप भी यूज़ हो रही है, स्फेग्मोमैनोमीटर भी यूज़ हो रहा है। ये जो यहाँ पे दिखाया गया है डायल
और बाजू पे इसको बांधा गया है। ये है स्फेग्मोमोनोमीटर। ये डिफरेंट टाइप्स के आते हैं, मरकरी भी आता है और इसके अलावा ये 2-3 टाइप्स होती हैं जो कि यूज़ की जा सकती हैं, लेकिन कॉमनली हम मरकरी वाला यूज़ कर रहे होते हैं। फैक्टर्स, आपके ब्लड प्रेशर या बीपी के ऊपर बहुत से फैक्टर्स जो हैं असरअंदाज होते हैं। फिजियोलॉजिकली फैक्टर आप देखें, ब्लड प्रेशर जो है इज़ लोएस्ट अर्ली इन अ मॉर्निंग एंड हाईएस्ट इन आफ्टरनून। अमूमन अगर हम ड्यूरेशन की पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ब्लड प्रेशर अमूमन अर्ली मॉर्निंग में कम होता है, जबकि दोपहर की टाइमिंग में इंक्रीज़ होता है। फिजियोलॉजिकल वेरिएशंस में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं जिसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर जो है इंक्रीज़ डिक्रीज़ हो सकता है। जैसे एज टेंड्स टू इंक्रीज़ इन एल्डर पीपल। अमूमन बूढ़े अफराद का आपने देखा होगा एज गुजरने के साथ साथ ब्लड प्रेशर की शिकायत उन्हें ज़्यादा होने लगती है। तो एज भी वो फैक्टर है जो कि इफ़ेक्ट करता है ब्लड प्रेशर पे। ब्लड प्रेशर राइज विद एज, ठीक है, हम ये कह सकते हैं ब्लड प्रेशर राइज विद एज। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर इज़ डिफरेंट इन एजेस। लाइक अगर जो है इन्फेंट्स हैं उनके 80 to 90 mm HG होगा। चाइल्डहुड में अगर आ गए हैं तो 90 to 110 mm HG होगा। अगर और एडल्ट हैं तो 110 से 120 और एल्डर हैं तो 140 से 150। तो ये मिलीमीटर ऑफ मरकरी HG मिलीमीटर ऑफ मरकरी का सिंबल हैं ये। इसी तरह जेंडर वाइज भी चेंज आता है कि जेंडर वाइज इस तरह चेंज आता है कि बिफोर द ऑनसेट ऑफ मेनोपॉज वुमेन हैव लिटिल लोअर बीपी देन दैट ऑफ मेल्स ऑफ सेम एज ग्रुप। अमूमन मेनोपॉज से पहले ब्लड प्रेशर जो होता है एज़ कम्पेयर टू मेल, फीमेल का कम होता है, और आफ्टर मेनोपॉज क्या होगा, हैव लिटिल हायर, थोड़ा सा बढ़ जाता है एज़ कम्पेयर टू मेल। तो ये जेंडर वाइज भी थोड़ी फिजियोलॉजिकली वेरिएशन होने की वजह से आपका ब्लड प्रेशर चेंज होता रहता है या फिर डिफरेंस आ जाता है जेंडर वाइज। मील्स आफ्टर मील्स बीपी इज़ हायर। खाना खाने के बाद या जब आप कोई भी डाइट वगैरह लेते हैं उसके बाद आपका ब्लड प्रेशर अमूमन जो है इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ बढ़ जाती हैं आपकी। मेटाबॉलिक जैसे ही खाना आपकी बॉडी में जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम एक्टिव हो जाता है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ क्रिएट होने लग जाती हैं, उसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर भी जो है ना हायर हो जाता है। इमोशनल रेंज एंड पैनिक में राइज द ब्लड प्रेशर। आपने देखा होगा अगर कोई इमोशनली स्ट्रेस के अंदर होता है या किसी पैनिक सिचुएशन में होता है, कोई अफरा तफरी वाली जो है सिचुएशन बनी होती है, सूरत हाल बनी होती है, और या बंदा स्ट्रेस में होता है, इन सिचुएशन में भी ब्लड प्रेशर राइज हो जाता है। एक्सपोजर टू कोल्ड इंक्रीज बीपी इन ऑर्डर टू प्रिजर्व बॉडी हीट। अमूमन अगर मौसम ठंडा है या किसी ठंड की वजह से उस वक्त भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है, क्योंकि आपकी बॉडी जो है हीट को प्रिजर्व करने की कोशिश कर रही होती है। बॉडी ट्राइज टू कीप टेम्परेचर बाय क्यूटेनियस विजो कंस्ट्रक्शन एज द रिजल्ट ऑफ सीनस स्टिमुलेशन। आपकी बॉडी में अपना एक मैकेनिज़्म है आपको ठंड से बचाने के लिए, कि बाहर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कोल्ड है, आपकी बॉडी कंट्रैक्ट करती है एंड देन कंट्रक्शन आपकी स्किन के थ्रू एक मैकेनिज़्म चल रहा होता है। वो आपका जब स्किन वाले चैप्टर में पढ़ाऊँगी तो उसमें समझाऊँगी। इसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है। एक्सरसाइज के बाद अमूमन एक्सरसाइज के बाद अगर आप एक्सरसाइज के बाद अपना ब्लड प्रेशर चेक करेंगे तो वो हायर आएगा, क्योंकि उस वक्त आपने जो है ना वर्क किया होता है, आपका बॉडी जो है मूवमेंट में होती है, जिसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। आपके दिल की धड़कन भी बढ़ी हुई होती है उस टाइमिंग पे। स्लीप अमूमन सोते हुए, क्योंकि मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ कम हो जाती हैं, आपके जो है एसएनएस स्टिमुलेशन भी कम हो जाती है, इसलिए स्लीप के दौरान में ब्लड प्रेशर कम ही होता है। ये रेस्टिंग कंडीशन के अंदर जो है ब्लड प्रेशर डिक्रीज़ हुआ होता है। कार्डियक रिथम्स बीपी इज़ हायर इन अ मॉर्निंग एंड द लेस इन अ नाइट। अमूमन सर्केडियन रिथम में सुबह की टाइमिंग में आपका ब्लड प्रेशर लो होता है, जबकि रात की टाइमिंग में वो कम होता है। तो ये एक साइकिल चलता रहता है। मुख्तलिफ़ किस्म की आपके वर्क का जो पैटर्न है, लाइफ पैटर्न या डाइट पैटर्न, आपकी हैबिट्स, उस पर भी डिपेंड कर रहा होता है ब्लड प्रेशर। अमूमन अगर हम पोस्चर वाइज देखें तो स्टैंडिंग पोजीशन में इंक्रीज़ होता है ब्लड प्रेशर, ठीक है। इमोशनली पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई बंदा स्ट्रेस में है, कोई पैनिक सिचुएशन में है, कोई अफरा तफरी वाली सिचुएशन है या कोई परेशानी की बात है, उसको सुन के भी ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। आफ्टर डाइजेशन ऑफ फूड क्या होता है, देयर इज़ अ स्लाइटली राइज इन सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बट द डायस्टोलिक प्रेशर जो है फॉल्स ड्यू टू द वेजोडाइलेशन इन सर्टेन वेजल्स ऑफ
बॉडी, जिसे मैंने कहा खाना खाने के बाद भी अमूमन स्लाइटली सा इंक्रीज़ हो जाता है ब्लड प्रेशर। फिजियोलॉजिकली वेरिएशंस हैं, या हम ये कह सकते हैं कि हमारी जो है रूटीन वर्क की वजह से या फिजियोलॉजिकली पैरामीटर्स की वजह से हमारा ब्लड प्रेशर में वेरिएशंस आती रहती हैं, कभी अप एंड कभी डाउन, कभी डिक्रीज़ होता है, कभी वह इंक्रीज़ होता है। नॉर्मल रेंज जो होती है हमारे ब्लड प्रेशर की वो लेस देन 120 to 80 होती है। ये आज हमारे टॉपिक्स थे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को जो है ये समझ में आ गए होंगे। आज जो हम लोगों ने लब डब मीन्स हार्ट साउंड के बारे में पढ़ा और ब्लड प्रेशर के बारे में पढ़ा कि खून जो है जिस ब्लड वेसल से गुजर रहा होता है उस पर एक प्रेशर क्रिएट करता है, एक फोर्स क्रिएट करता है, उसको हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। ठीक है। और हार्ट साउंड क्या होती है? हार्ट साउंड लब डब एक साउंड प्रोड्यूस होती है। लब फर्स्ट साउंड होती है, डब सेकंड साउंड होती है। ठीक है। और मरमर जो होती है एबनॉर्मल हार्ट साउंड होती है। ये हमने पढ़ा है। इसके अलावा मैं जल्दी से आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ कि हमने आज क्या पढ़ा है, ताकि आप लोगों को दोबारा से रिपीट हो जाए और माइंड के अंदर रहे। जैसा कि हमने कल भी पढ़ा था, खून की गर्दिश यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम में होता है, खून मुसलसल गर्दिश में रहता है। अब उस गर्दिश को या खून के फ़्लो को कंट्रोल करने के लिए आपके दिल के अंदर कुछ वॉल्व्स होते हैं जो खुलते और बंद होते हैं। दरवाज़ों की तरह कुछ वॉल्व्स होते हैं जो कि खुलते और बंद होते हैं खून के फ़्लो के ऊपर। जब वॉल्व्स खुलते हैं तो खून एट्रियम वेंट्रिकल में जाता है, फिर वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरीज़ और एओर्टा में जाते हैं। जब वॉल्व्स बंद होते हैं तो खून को वापस नहीं होने देते, बैकवर्ड फ्लो नहीं होने देते। वॉल्व्स बंद हो गए मींस खून सिर्फ यूनी डायरेक्शनली फ़्लो कर सकता है। जब वॉल्व्स खुलते और बंद होते हैं तो एक ख़ास किस्म की वॉइस प्रोड्यूस हो रही होती है। लब डब जब आवाज़ प्रोड्यूस होती है वो अमूमन जब क्लोज़ होते हैं वॉल्व्स उस वक्त प्रोड्यूस होते हैं। दरवाज़ा बंद करते हैं हम तो वॉइस प्रोड्यूस होती है आम जिंदगी में भी। इसी तरह जब दिल के वॉल्व्स बंद होते हैं देन लब डब वॉइस पैदा होती है। इस आवाज़ को हम स्टेथोस्कोप की मदद से आराम से सुन सकते हैं। आप स्टेथोस्कोप रखें अपने दिल वाली पोजीशन के ऊपर तो आप इजीली लब डब की आवाज़ सुन सकते हैं क्लियरली। वरना आप हाथ भी रखें तो आपको महसूस होता है कि आपका दिल धड़क रहा है, तो वो यही वॉइस प्रोड्यूस कर रहा होता है। दिल के सिकुड़ने पर मेट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद होते हैं और इसके बंद होने से आवाज़ लब पैदा होती है। वेंट्रल सिकुड़ते हैं तो खून जो है दिल खून को पंप करके अपने में से बाहर की तरफ धकेलता है और इस अमल को कहते हैं सिस्टोल। दिल के फैलने पर एओर्टा वॉल्व जो होते हैं बंद होते हैं और इसके बंद होने से आवाज़ डब प्रोड्यूस होती है। वेंट्रिकल जब फैलते हैं तो दिल के दोनों आर्टरियम खून से भर जाते हैं और इस अमल को कहते हैं हम डायस्टोल। ये हमने आज स्टडी किया। देन हमने ब्लड प्रेशर के बारे में स्टडी किया। अब हमारा जो सब टॉपिक था वो ब्लड प्रेशर था कि ब्लड प्रेशर में क्या होता है कि एक फ़ोर्स क्रिएट करता है ब्लड वेसल्स के ऊपर, उसको हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। खून का वो दबाव जो शरीयानों की दीवारों पे पड़ता है इसे ब्लड प्रेशर कहते हैं। उर्दू में अगर मैं बोलूँगी तो खून का वो दबाव जो शरीयानों की दीवारों पर पड़ता है इसे ब्लड प्रेशर कहते हैं। जब दिल सिकुड़ता है तो इस वक्त जो ब्लड प्रेशर होता है इसे सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। ये ब्लड प्रेशर अमूमन ज़्यादा होता है। जबकि दिल फैलता है तो इस वक्त जो ब्लड प्रेशर होता है इसको हम कहते हैं डायस्टोलिक प्रेशर। जब दिल सिकुड़ता है और जो ब्लड प्रेशर इस वक्त दिल के सिकुड़ने से जो ब्लड प्रेशर पैदा होगा उसे हम कहेंगे सिस्टोलिक प्रेशर। एंड दिल के फैलने या रिलैक्सिंग पोजीशन में जब दिल होता है तो इसे हम कहेंगे डायस्टोलिक प्रेशर। और ये जो है ये अमूमन कम होता है एज़ कम्पेयर टू सिस्टोलिक प्रेशर। दोनों ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे करके लिखते हैं अमूमन हम लाइक 120/80 mmHg करके लिखते हैं। mmHg यहाँ पे मिलीमीटर जो है मरकरी को जाहिर कर रहा होता है। ये इसका यूनिट है दिल का। ये हमने आज स्टडी कर लिया और आप ये याद रखिएगा नॉर्मल रेंज ब्लड की याद रखिएगा 1 to 80 mmH। ये तमाम बातें आप लोगों को अपने लेक्चर नोटबुक पे भी लिखनी है और इन्हें याद भी करना है। आज का लेक्चर इतना ही है। कल नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम आएंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।